खांसी से परेशान हो? चलो झट से इसे ठीक करते हैं। सबसे पहले शहद और गर्म पानी। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद मिलाओ और धीरे धीरे पियो, आराम मिल जाएगा। अगला उपाय है भाप लेना। पानी उबालो, उसे एक कटोरे में डालो, तौलिए से सर ढक लो और गहरी सांस लो। आह, कितना आरामदायक। या फिर नमक के पानी से गरारे करो। बस आधा चम्मच नमक गर्म पानी में मिलाओ और 30 सेकंड तक गरारे करो। बच्चों का खेल। और आखिर में अनानास का जूस। हाँ, सही सुना, अनानास में ब्रोमेलैन होता है जो बलगम कम करने में मदद करता है। पियो इसे। तो दवाइयां छोड़ो और ये घरेलू नुस्खे आजमाओ। आपका गला आपको शुक्रिया कहेगा। लाइक बटन दबाओ और ज्यादा टिप्स के लिए सब्सक्राइब करो।